Hello friends, welcome to Raj Malhotra IAS Academy. Today we're gonna discuss about volcanism in geography. अब अगर इस टॉपिक के बारे में हम बात करें तो इस टॉपिक में आपको सबसे पहले समझना है what is volcanism and what are the causes of volcanism. But before that, you have to learn the basic difference between magma and lava. The basic difference between magma and lava. If we talk about the basic difference between magma and lava, they both forms are formed due to molten rocks. For example, if this is your surface of earth and this is the chamber which supplies molten rocks, that is batholith, okay, and there will be a pipe connecting this to the surface which is called vent or conduit. Vent or usse kya kehte the, conduit. अगर हम बात करें वेंट और कंड्यूट की तो दे सप्लाई मोल्टन रॉक्स टू द सरफेस. अब सम टाइम व्हाट हैपन इज देयर विल बी सम क्रैक इन दिस वेंट एंड बिकॉज ऑफ विच द मोल्टन रॉक विल फ्लो इन द इंटीरियर ऑफ अर्थ एंड दिस मोल्टन रॉक विच आर फाउंड इन द इंटीरियर ऑफ अर्थ आर नोन एज मैग्मा वेयर एज दोज विच फ्लो ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ which reaches the surface of earth, at that point they are called magma. Means both are molten rocks, but the one found in the interior will be called magma and one found on the exterior on the surface of earth will be called lava. So this is the basic difference between magma and lava. So let's see what is the definition of volcanism. Volcanism is an eruption of molten rocks, debris as well as volcanic gases. If we talk about this molten rocks, as we have understood that these can be, if it is found on the interior it is called magma, whereas if it is found on the surface it is called lava. So agar hum yahan par baat kare to jo aapki ye hai molten rocks, they can be like in the form of magma or lava. And if we talk about debris or pyroclastics, they are the fragmented rocks which are released during the volcanic eruption. And if we talk about volcanic gases, they are the general gases like aapki nitrogen ho sakti hai, aapki sulfur dioxide vagera ho sakti hai, aapki carbon dioxide vagera. These gases which are released from the vent, they are the basic eruptive material from the lava. If we talk about this, for example, if this is a volcanic mountain, first there will be release of gas which form clouds. And यहाँ पर क्या होगा, इस process को कहते हैं हम degassing. Sometime degassing आपने सुना होगा during the formation of earth also. ठीक है जी, यहाँ पर आपकी गैस वगैरह जितनी भी इंटीरियर में होती है दैट विल बी रिलीज्ड इनटू द एटमॉस्फेयर एंड इट कैन बी सो डेंस दैट नॉट इवन सनलाइट विल पेनिट्रेट इन दिस एरिया. इफ वी टॉक अबाउट देन देयर विल बी रिलीज ऑफ डिब्रीज और समटाइम दिस डिब्रीज आर कॉल्ड टेफ्रा. इफ वी टॉक अबाउट लेटर there will be volcanic eruption according to the feature. These volcanic eruption, the lava can be divided into two parts. Let's see what are the two parts. Agar hum baat kare lava ko, agar hum divide karte hain to do type ke lava bante hain. One will be acidic, other will be basic. But before going to that, hame ye samajh mein aana chahiye ki aapke ye jo volcanism hai ye hota kyu hai. Why we have volcanism on earth, why we have volcanic activity on earth. So let's understand this concept. If this is your crust, or you can say lithosphere, which contains the solid part of crust plus mantle, this is your lithospheric plate, and below this will be your mantle, and beneath mantle there will be core. Let me tell you that there exists a relative temperature difference between all three layers. The topmost layer is the coolest one.
the topmost layer is the coolest one, and the interior, the innermost layer will be the hottest one. Ab hoga kya? This temperature difference will generate a convectional current in the mantle. Ab aisa kaise? For example, if the core heats up the molten rocks above the mantle, what will happen is कि ये जो आपका मेंटल वाली जो मोल्टन रॉक्स हैं, दे विल एक्सपैंड आफ्टर गेटिंग हीट फ्रॉम द कोर. दीज रॉक्स विल एक्सपैंड, एंड एज इट एक्सपैंड द डेंसिटी विल डिक्रीज, एंड बिकॉज ऑफ दिस डेंसिटी डिफरेंस क्या होगा, ये आपकी जो मोल्टन रॉक्स हैं दे विल राइज अप. वेयर दे राइजेज अप फॉर्म्स द डाइवर्जेंट बाउंड्री ऑन अर्थ. दे आर कॉल्ड डाइवर्जेंट बाउंड्रीज. For example, mid-ocean ridges. कौन से? Mid-ocean ridges. They are the divergent boundaries, जिसकी वजह से आपके यहाँ पर plates क्या करते हैं? Diverge करती हैं on the surface. If we talk about, अब एक convection current तो बनेगा नहीं. There will be not million trillions. There will be more than one convection current. Wherever two convection current sinks. मतलब we have two descending nodes. That margin is known as convergent margin. They are generally associated with trenches or fold mountains. ठीक है जी, यहां पर आपको क्या देखने को मिलता है? Trenches और fold mountains. अब यहां पर अगर हम बात करें divergent boundaries में, आपकी new lithospheric plates are formed. ठीक है जी, यहां पर आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट क्या बनेंगी? नहीं बनेंगी. वेयर एज कन्वर्जेंट बाउंड्रीज पे आपकी जो लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं वो क्या करेंगी? डिस्ट्रॉय होंगी. सो दिस इज बेसिकली, यहां पर दोनों ही केसेस में, चाहे वो कन्वर्जेंट बाउंड्रीज हो चाहे वो डाइवर्जेंट बाउंड्रीज हो, इन बोथ द केसेस वी विल सी द वॉल्केनिज्म. दोनों ही केसेस में आपको क्या देखने को मिलेगा? वॉल्केनिज्म देखने को मिलेगा. यहां पर आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्रीज होंगी, वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि बेसिक लावा मिलेगा. जहां पर आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज होंगी वहां पर मैं आपको क्या बताऊंगा, आपको क्या देखने को मिलेगा? एसिडिक लावा. तो पहले हम समझते हैं कि एसिडिक और बेसिक लावा क्या होता है, एंड देन वी विल कम बैक टू दिस पिक्चर अगेन. सो इफ वी टॉक अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ लावा, तो एसिडिक लावा, कंपोजिट लावा और योर स्टेटो लावा, दीज आर द वेरियस नेम ऑफ सेम एसिडिक लावा ओनली. इफ वी टॉक अबाउट एसिडिक लावा, दे हैव हाई मेल्टिंग पॉइंट. जनरली दे आर नॉट दैट मच इन द लिक्विड स्टेट, दे आर नॉट दैट मच फ्लूइडिक, मीन्स दे आर विस्कियस, एंड बिकॉज ऑफ विच दे वोंट कवर मच ऑफ द डिस्टेंस. मतलब इनका डिस्टेंस जो है, जो कवरेज है, दैट विल बी नॉट मच. फॉर एग्जाम्पल इफ वी टॉक अबाउट एसिडिक लावा, जितनी भी आपको वर्ल्ड में माउंटेन्स मिलेंगी, वॉल्केनिक माउंटेन्स, दे आर जनरली फॉर्म्ड बिकॉज ऑफ एसिडिक लावा. बिकॉज वेन एवर देर विल बी इरप्शन, द लावा विल सेटल डाउन हेयर ओनली. फॉर एग्जाम्पल दिस इज द फर्स्ट इरप्शन, द लावा सेटल्स डाउन at this place, then next eruption the lava will settle down like this. When the next eruption occur, then the lava will settle down like this. So can you see the layers? So because of this layering, these are called strato lava, because acidic lava forms a layer. अब मैंने आपको बताया था कि जब भी आपकी वॉल्केनिक इरप्शन होती है, साथ के साथ आपकी टेफ्रा या डिब्रीज भी निकलती हैं. ठीक है जी, अब जब ये डिब्रीज निकलेंगी, इन बिटवीन दिस लेयर दिस डिब्रीज विल आल्सो डिपॉजिट. मींस फर्स्ट इरप्शन विल बी ऑफ डिब्रीज, सो फर्स्ट डिब्रीज विल सेटल डाउन, देन वॉल्केनिक इरप्शन, देन डिब्रीज, देन वॉल्केनिक इरप्शन, देन डिब्रीज, एंड देन वॉल्केनिक इरप्शन. सो दीज आर द मिक्सचर्स, लेयर्स as well as mixtures, so that's why they are called composite volcano. Ab let's get back to the picture again. If we talk about, they are of light color ke kyun hote hain? Basically the silica content is more than
or greater than 60%. The silica content is greater than 60%. That's why यहाँ पर आपको 60% से ज़्यादा silica मिलता है. इसकी वजह से इनका color क्या होगा? Light. And आप एक चीज़ बताओ, silica एक non-metal है. As compared to metal, क्या इसकी density ज़्यादा होगी silica की? तो अगर silica की density low है, तो इनकी density, composite lava की density क्या होगी? Low होगी. तो इस वजह से इनकी डेंसिटी क्या रहेगी? लो रहेगी. अब जो सिलिका का कलर है, टेक्सचर है, दैट इज ऑफ लाइट कलर. सो इस वजह से यहां पर आपको जो वॉल्केनिक इरप्शन मिलती है वो भी किस तरह की होगी? लाइट कलर की होगी. किस तरह की होगी? लाइट कलर की होगी. अगर हम बात करें, एज आई टोल्ड यू, ये ज्यादा फ्लो नहीं करते, रैपिडली ये सॉलिडिफाई हो जाएंगे, बिकॉज ऑफ विच एक स्टीप स्लोप बनेगा. ठीक है जी, एक स्टीप स्लोप बनेगा. तो यहां पर अगर हम बात करें, दे विल सॉलिडिफाई रैपिडली. एज आई टोल्ड यू, दे विल बी हैविंग अ स्टीप स्लोप. अब एक वापस डायग्राम पे चलते हैं. फॉर एग्जाम्पल, दिस लावा वॉज कमिंग फ्रॉम द इंटीरियर लाइक दिस. ओके, दिस इज योर वेंट, दिस इज योर वेंट. इफ द लावा इज कमिंग फ्रॉम वेंट, प्लीज लेट मी नो. अगर ये लावा वेंट से आ रहा है, और कई बार सम ऑफ द टाइम दिस लावा और मैग्मा, लावा और मैग्मा सॉलिडिफाई इन द वेंट ओनली, अगर ये वेंट में ही सॉलिडिफाई हो जाए, तो कहीं ना कहीं ये वेंट को चॉक कर देगा. अब नीचे से मान लो आपकी गैसेस प्रेशर एग्जर्ट कर रही हैं, ठीक है जी, नेक्स्ट वॉल्केनिक इरप्शन होने वाली है, लाइक जस्ट लाइक योर प्रेशर कुकर. जैसा कि आपके प्रेशर कुकर में होता है, नीचे से गैस क्या करती है? कुकर को, कुकर की सीटी को, द विसल ऑफ दिस द प्रेशर कुकर इज ब्लोन बिकॉज ऑफ गैस. सो सेम वे द गैस विल एग्जर्ट प्रेशर, द गैस विल एग्जर्ट प्रेशर इन द अपवर्ड डायरेक्शन. व्हेन दिस गैस विल एग्जर्ट प्रेशर इन द अपवर्ड डायरेक्शन, व्हाट हैपन विल बी, देयर विल बी अ लाउड एक्सप्लोजन, देयर विल बी अ लाउड एक्सप्लोजन. सो मोस्ट ऑफ द टाइम कंपोजिट और एसिडिक लावा जो हैं वो कैसे होते हैं आपके, वो एक्सप्लोजिव होंगे. कैसे होंगे? एक्सप्लोजिव. इफ वी टॉक फर्दर तो लेट्स सी, एज आई टोल्ड यू एक्सप्लोजिव है, एंड दे ऑकर मेनली एट द डिस्ट्रक्टिव मार्जिन. एज आई टोल्ड यू, डिस्ट्रक्टिव मार्जिन कौन से होते हैं आपके? जहां पर भी आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज मिलती है. कौन सी बाउंड्रीज मिलती है? कन्वर्जेंट. सो मेजरली दे विल बी फाउंड अराउंड योर ट्रेंचेस, और जो आपके फोल्ड माउंटेन्स जहां पर, या वॉल्केनिक माउंटेन्स जहां पर मिलेंगी, वहां पर हमें क्या देखने को मिलेंगे? हमारे को देखने को मिलेंगे एसिडिक लावा. सो लेट्स मूव फर्दर. इफ वी टॉक अबाउट शील्ड वॉल्केनो, शील्ड लावा, बसाल्टिक लावा और बेसिक लावा, ऑल आर द सेम. ठीक है जी, अब इसमें क्या है? टोटली अपोजिट प्रॉपर्टीज हैं. उसकी फ्लूडिटी कम थी, एसिडिक लावा की फ्लूडिटी कम थी, तो यहां पर दे विल बी हॉटेस्ट. And that's why गर्म ज्यादा होने की वजह से इनकी fluidity क्या होगी? ज्यादा होगी. Fluidity, if you want to understand, just understand it with this concept. The fluidity of water is more as compared to honey. If we compare honey and water, the water is more fluidic and viscous. If we talk about, the honey is more viscous. If we talk about color, it will be of dark color because silica content will be less than 40%. Majority part will be containing metals, and because it contains metal, so density will be high. The density will be high. If we talk about, they are not very explosive because agar hum baat kare in shield volcanoes ki, if we talk about shield volcanoes, aapne mid ocean ridges dekhi hain. For example, this is your crust. They won't like explode because they are very thin. Because जो ये इनकी layer है, that is very thin and they travel to a long distance. They can spread over a wide area. For example, if you have seen like mid-ocean ridges spread to kilometers and kilometer altogether. And same kind of lava you can find in Deccan Trap, where we have Deccan Plateau, जो कि एक बहुत वास्ट एरिया है. तो अगर हम बात करें, तो इनकी फ्लूडिटी ज़्यादा होने की वजह से दे विल कवर अलॉट मोर एरिया. सो यहाँ पर जो चॉकिंग होती है वेंट की, दैट वोंट एग्जिस्ट. यहाँ पर आपको लेयर्स नहीं मिलेंगी. यहाँ पर क्या होगा कि आपका लावा बहुत दूर तक फैलेगा. एंड
जब ये दूर तक फैलेगा तो कहीं ना कहीं एक शील्ड की तरह, जैसे कैप्टन अमेरिका की शील्ड थी, वैसे शील्ड की शेप में दिखेगा, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ गया शील्ड वोल्केनो। इफ यू टॉक अबाउट, इट डजंट हैव स्टीप स्लोप, जेंटल स्लोप है इसका, कवर्स अ वाइड एरिया, डायमीटर इसका काफी वाइड रहने वाला है, एंड बिकॉज इसकी फ्लूडिटी ज्यादा है तो ये वेंट को चोक नहीं करेगा, तो चोक ना करने की वजह से यहां पर आपको एक्सप्लोजन नहीं देखने को मिलेगा, यहां पर एक्सप्लोजन विल नॉट बी देयर। ओके, सो लेट्स मूव फर्दर। सो एज आई टोल्ड यू, एक्सटेंसिव एरिया में मिलेगा, ठीक है जी, एक्सटेंसिव एरिया में मिलेगा फर्स्ट थिंग, जेंटल स्लोप है, एंड दे आर कॉमनली फाउंड एट द कंस्ट्रक्टिव मार्जिन। जैसे कि मैंने आपको बताया, डाइवर्जेंट प्लेट के आसपास आपको मिड ओशन रिजेस मिलती हैं, ठीक है जी, कहाँ पर, डाइवर्जेंट मार्जिन, जैसे मिड अटलांटिक रिज, तो वहाँ पर आपको क्या मिल रही है, डाइवर्जेंस मिल रही है, तो डाइवर्जेंस मार्जिन पे ये मिलेंगे जहाँ पर आपके न्यू फ्लोर क्या होते हैं, कंस्ट्रक्ट। तो दैट्स वाई आई हैव रिटन दिस कि दे आर फाउंड ऑन द कंस्ट्रक्टिव बाउंड्रीज। सो लेट्स मूव टू द वेरियस टाइप ऑफ वॉल्केनो। देर कैन बी थ्री टाइप ऑफ वॉल्केनो ऑन द बेसिस ऑफ टाइम ऑफ इरप्शन। अगर हम बात करें सबसे पहले टाइप की, तो फर्स्ट विल बी योर एक्टिव वॉल्केनो। कैन यू सी दिस मैग्मा चैम्बर इज कंप्लीटली फिल्ड विद द मैग्मा, ठीक है जी, सो इट विल हैव अ सफिशियंट अमाउंट ऑफ supply of magma or molten rocks, that's why they will erupt frequently. For example, can you see this half chamber filled? If we see this half chamber, so it will take some time to fill this chamber, so hence the volcanic eruption won't take place until or unless the chamber will be completely filled. So that's why the eruption will be more or less कहीं ना कहीं एक इंटरवल के बाद होगी, whether it is a 5 year interval, 2 year, 1 year or even a 6 month. Okay, if we talk about inactive volcano, or we can also say that extinct volcano or ancient volcano, these are the one जहां पर आपका चैम्बर बिल्कुल खाली हो चुका है, ठीक है जी, there is no magma left in the chamber, so the volcanic eruption won't take place, and hence they are called ancient because the eruption was way back, and moreover they are also called inactive or extinct volcano. If we move further, ab hame ye bhi dekh lena chahiye type of vents kya hote hain. If we talk about vents, there are two type of vents majorly, one will be fissure, one will be conical vent. Ab let's see the difference between the two. If we talk about conical vent, जितने भी आपके एसिडिक लावा वाले होंगे, जहाँ भी आपको एसिडिक लावा मिलेगा, ठीक है जी, at that point you will have a conical shape because it has a steep slope, so the shape is more or less like a cone. कैसी shape दिखेगी, cone की तरह, तो these kind of vent are known as conical vent, whereas अगर ये मान लो crust है और यहाँ से आपकी जो eruption है is more like this type. Fissure means a kind of spray type. अगर spray type से आपकी eruption हो रही है, at that point इस type की eruption को क्या कह देते हैं हम, fissure eruption. So conical में आपको cone दिखेगा, inverted cone दिखेगा, whereas fissure में just like spray की तरह आपका जो volcano है वो erupt करेगा और काफ़ी लार्ज एरिया में फैलेगा. तो ये आपको देखने को मिलेगा जहाँ भी आपको बसाल्टिक लावा मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा जहाँ भी आपका एसिडिक लावा मिलेगा. इज इट क्लियर? सो दिस इज द थिंग अबाउट टाइप ऑफ वेंट. नाउ लेट्स सी सम अदर थिंग इंक्लूड्स वॉल्केनिक लैंडफॉर्म. अब वॉल्केनिक लैंडफॉर्म्स दो टाइप के हो सकते हैं. अगर इंटीरियर में बने हैं तो दीज आर नोन एज इंट्रूसिव, मीन्स फॉर एग्जाम्पल यू कांट सी माई रिब केज, आप मेरी रिब केज नहीं देख सकते, दैट्स वाई दे आर जस्ट लाइक कि इन द इंटीरियर ऑफ माई बॉडी, सो दे विल बी नोन एज इंट्रूसिव लैंडफॉर्म. वेयर एज यू कैन सी माई हेयर, यू कैन सी माई आइज, यू कैन सी माई टीथ,
nose, ear, these are the extrusive landform, means extrusive volcanic landforms. अब इनके भी हम आगे further types देख लेते हैं. अगर हम बात करें extrusive landform की, one will be your mid-ocean ridges, one will be your mid-ocean ridges, other will be your composite volcano, shield volcano, flood basaltic landform, जिन्हें हम lava plateau भी कह देते हैं. अब let's see all of these. One by one, we will see this. For example, mid-ocean ridges. जब आपने geography की starting में mid-ocean ridges के बारे में पढ़ा होगा, you might this is a lithospheric plate and there is a rising node. There is a rising node beneath the lithospheric plate. So, because of this rising node, what will happen is this plate will start developing crack and ultimately they will part away. Means, यहाँ पर एक crack develop होगा और ये volcanic जो मतलब जो ये lithospheric plate है, ये एक दूसरे से दूर मूव करने लग जाएंगी. जब ये एक दूसरे से दूर मूव करती हैं, तो यहाँ पर volcanic eruption होगी. यहाँ पर क्या होगी? Volcanic eruption is this in this part. This volcanic eruption will form a new, will form or construct a new lithospheric plate. That's why they are called constructive margin. अब यहाँ पर जो आपकी rock की age है, that will be the youngest and जितना आप दूर जाते जाएंगे, oldest आपको कहाँ मिलेंगी? Around trenches, जहाँ पर descending nodes मिलती हैं, वहाँ पर आपको क्या मिल जाएंगी? Oldest rocks. So अगर हम mid ocean ridges की बात करें, तो यहाँ पर आपको basaltic lava मिलेगा. कौन सा lava मिलेगा? Basaltic lava. में जितनी भी property थी कि यहाँ पर fluidity ज़्यादा रहेगी, cover करेगा एक large area, एक plateau type या doom type सा बनाएगा. So these kind of things will be found in this type of volcanic eruption. तो आपको basaltic lava की property पता है, तो आपको mid-ocean ridges की भी property पता रहेंगी. अगर हम बात करें composite lava की, composite lava, for example, if this is a lithospheric plate subducting beneath another lithospheric plate, for example, this is two different plates. अब यहाँ पर होगा क्या? Whenever this radio मतलब this lithospheric plate, for example, this is a continental plate, oceanic plate, and this is an oceanic plate. One oceanic plate is subducting beneath the other. अब यहाँ पर होगा क्या? This plate will undergo radioactive decay, and this excessive magma which is formed because of melting of this plate melts and this magma because of higher heat will rise up. When it rises up, it will cause volcanic eruption in this part and these volcanic eruption will be acidic. This volcanic eruption will be acidic. ओके अब यहां पर आपको बिकॉज बोथ आर लाइक योर ओशियनिक क्रस्ट सो हेयर वी विल फॉर्म यहां पर आपको देखने को मिलेगा वॉल्केनिक आइलैंड्स. यहां पर क्या आपको देखने को मिलेगा? वॉल्केनिक आइलैंड्स. तो यहां पर जब आपकी मैग्मा राइज करता है बिकॉज रेडियो एक्टिव डिके की वजह से इस एरिया में क्या है? हीट एक्सेसिव है एंड बिकॉज ऑफ विच आपका जो मैग्मा राइज करेगा वो नीचे वेल्ड करेगा और वेल्डिंग की वजह से यहाँ पर आपकी एक चैम्बर क्रिएट होगा, मैग्मा चैम्बर, एंड बिकॉज ऑफ विच देर विल बी अ फ्रिक्वेंट इरप्शन ऑफ वॉल्केनिक ओरिजिन एंड दिस इरप्शन विल लीड टू फॉर्मेशन ऑफ आइलैंड्स, जैसे कि आपको देखने को मिलता है कहाँ पर? फिलीपींस वगैरह वाले एरिया में. अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल सेम इफ हैपन्स इफ वन इज oceanic plate and other is continental plate, then we will have fold mountains. Then we will have kaun si mountains? Yahan par ban jayengi fold mountains. And these fold mountains, aapko agar example dekhna ho, aapko Karakoram range dekh lena. Karakoram range ya aap
जितने भी आपके वोल्केनिक आइलैंड्स हैं आपके अंडमान एंड निकोबार में, जैसे बैरन आइलैंड हो गया, नारकोंडा आइलैंड हो गया, तो दीज आइलैंड आर फॉर्म्ड बिकॉज ऑफ कौन से मार्जिन है, कन्वर्जन बाउंड्रीज, और यहां पर आपकी प्लेट्स क्या होते हैं, डिस्ट्रॉय होते हैं बिकॉज ऑफ रेडियो एक्टिव डिके। तो अगर हम शील्ड टाइप वोल्केनो देखें, यहां पर कंपोजिट का अगर आपको एग्जांपल याद रखना हो तो माउंट फिजी और माउंट फ्यूजी, अगर ये भी ना याद रहे तो वन बेसिक अगर आपको याद रखना हो तो माउंट स्ट्रॉम्बेली जो आपके इटली में मिलता है, मेडिटेरियन का आपका क्या है लाइक आपका लाइट हाउस ऑफ द मेडिटेरियन सी, तो आप उसे भी याद रख सकते हो। द नेक्स्ट टाइप इज योर शील्ड वोल्केनो। अगर हम शील्ड वोल्केनो के बारे में बात करें, यहां पर जो इरप्शन होगी वो क्या होगी, बसाल्टिक लावा की होगी, एंड इट विल कवर अ लार्ज एरिया, इट विल इंपैक्ट अ लार्ज एरिया, एंड यहां पर जितने भी बसाल्टिक लावा के कंपोनेंट आपने या बेसिक लावा के जितने फीचर पढ़े थे वो देखने को मिलेगा, जेंटल स्लोप मिलेगा। साथ के साथ आपको यहां पर डार्क कलर के क्या मिलेंगे, डार्क कलर की रॉक्स मिलेंगी और ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी। अगर हम बात करें इसमें तो यहां पर जो शील्ड वोल्केनो है बेसिक से बिल्कुल रिजेंबल करता है, और इसका एग्जांपल अगर आप देखना चाहो तो हवाई में जितने भी आपको वोल्केनो मिलते हैं मेजॉरिटी ऑफ देम आर कौन से हैं, शील्ड वोल्केनो हैं। अगर हम फर्दर आगे चलें तो बसाल्टिक प्लेट्यू, अगर लावा प्लेट्यू वगैरह को अगर आपने याद रखना हो तो बसाल्टिक प्लेट्यू में आप ये याद रखना, डेकन प्लेट्यू इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एग्जांपल। यहाँ पर आपको बसाल्टिक रॉक्स मिलती हैं, मतलब बेसिक रॉक्स मिलती हैं, इट विल कवर अ ह्यूज एरिया, जो भी आपके बेसिक लावा की प्रॉपर्टी हैं सेम विल बी विद द बसाल्टिक प्लेट्यू टू। नाउ वी विल मूव टूवर्ड्स द इंट्रूसिव रॉक्स जो इंटीरियर में मिले। अब दीज आर ऑफ मेनी फॉर्म, फॉर एग्जाम्पल दिस इज बेथोलिथ। बेथोलिथ क्या होता है, बेथोलिथ इज द चैम्बर जहां से आपका मैग्मा ऊपर राइज करता है, बेथोलिथ इज द चैम्बर जहां से आपका मैग्मा ऊपर की तरफ राइज करता है। इफ द मैग्मा इज, मतलब अगर आपका मैग्मा हॉरिजॉन्टल, अगर आपका मैग्मा सेटल डाउन हो जाता है, दैट इज नोन एज डाइक। क्या उसे कह देते हैं, डाइक। इफ योर मैग्मा सेटल्स डाउन इन अ फॉर्म ऑफ लाइक हॉरिजॉन्टल, दिस इज वर्टिकल, वर्टिकल को क्या कह देते हैं, हम डाइक कह देते हैं। अगर हॉरिजॉन्टल सेटल डाउन हो जाता है तो इसे क्या कह देते हैं, हम सिल। अगर ये सॉसर शेप में, कैसे, एक सॉसर शेप में सेटल डाउन हो जाए तो इसे कह देते हैं हम लोपोलिथ। क्या कह देते हैं, हम लोपोलिथ। अगर ये साइनोसाइडल वेव में एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन में सेव हो जाए, मतलब अगर ये स्टोर हो जाए एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन, एक आपके डूम शेप ऊपर जा रहा है, एक नीचे की तरफ आ रहा है, ऐसे साइनोसाइडल वेव बना दे, तो ऐसे को कह देते हैं हम फेकोलिथ। क्या कह देते हैं, हम फेकोलिथ। अगर कोई ऐसे डूम बना दे, इंटीरियर में ऐसे डूम बना दे, जब ये डूम बनाता है तो इसको क्या कह देते हैं, एक पहाड़ सा, ये शील्ड टाइप सा बना दे, तो इसे कह देते हैं हम लैकोलिथ। क्या कह देते हैं, हम लैकोलिथ। So these are the various name given on the basis of type of shape a rock resembles. तो उनके हिसाब से अलग अलग नाम दे रखे हैं। आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, अगर horizontal है तो sill, vertical है तो dike, अगर saucer shape में है, ऐसे cup की shape में है जिससे हम चाय पीते हैं, ऐसे saucer shape में है या soup पीते हैं, that is known as lopolith। क्या कह देते हैं, हम lopolith। अगर ये साइनोसाइडल वेव एक वेव फॉर्म में आ गया, एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन फॉर्म में, तो एट दैट टाइम ये क्या कहलाएगा, आपका फेकोलिथ। और अगर एक डूम की शेप में आ गया तो इसे क्या कह देंगे, हम लैकोलिथ। तो दीज आर द वेरियस नेम गिवन टू रॉक इन द इंटीरियर ऑफ अर्थ। अब कई बार ऐसा होता है, समटाइम इफ दिस इज योर कंड्यूट और योर वेंट पाइप, समटाइम देयर अपीयर्स अ क्रैक और ये साइड से रिलीज करने लग जाए वॉल्केनो, ठीक है जी, इरप्शंस क्या होने लग जाए, साइड से होने लग जाए। एट दैट पॉइंट ये जो कोन बना है, जो साइड से बना है, इसे कह देते हैं हम पैरासाइट कोन। क्या कह देते हैं, हम पैरासाइट कोन। सो इंडिया में कहां कहां हमारे को देखने को मिलती है वॉल्केनिज्म,
देखो आपके हिमालयाज में अब इतनी नहीं देखने को मिलती, ठीक है जी, आपके पेनिनसुलर इंडिया में भी इतनी देखने को नहीं मिलती, ऑल्दो अरावली अपने टाइम पे थी, बट क्या हो गया कि अब वो डॉर्मेंट हो चुकी हैं, इनएक्टिव हैं, तो उन्हें हम अब काउंट नहीं कर रहे हैं। तो अगर बैरन आइलैंड की बात करें, 2017 में यहाँ पर लास्ट इरप्शन देखने को मिली थी, 2017 में यहाँ पर लास्ट इरप्शन देखने को मिली थी, एंड बिकॉज ऑफ विच अगर हम कह सके एक एक्टिव वॉल्केनो हमारे को कहाँ पर मिलता है, बैरन आइलैंड में। एक हमारा नारकोंडम आइलैंड है बैरन आइलैंड के पास में ही, ये हमारा इनएक्टिव वॉल्केनो है, ठीक है जी, ये हमारा क्या है, इनएक्टिव वॉल्केनो है। तो बैरन आइलैंड एक्टिव है और नारकोंडम आइलैंड इनएक्टिव है। अब रीसेंट टाइम में अगर आपको पता हो, ये नारकोंडम आइलैंड न्यूज में रहा था बिकॉज ऑफ नारकोंडम हॉर्नबिल्स, तो इसको थोड़ा ध्यान से इसके एक बार लोकेशन चेक कर सकते हो आप। एंड रेस्ट आज के सेशन में इतना ही है। थैंक यू, कमेंट योर व्यूज एंड लाइक माई वीडियो। थैंक यू वेरी मच।